अल्लाह हर इंसान को मेरी दुआ है इतनी तरक्की और इतनी कामयाबी और इतना सुकून दे मन के अंदर कि उसके दुश्मनों के वार जो है ना उसकी स्किन क्रॉस ही नहीं कर सके। उनको लगता हो उन्होंने कोई बड़ा हमला किया, अल्लाह उसको वैसे ही बड़ा कर देता है। तो कहते हैं ना, मन तवाज़ा लिल्लाही, जो अल्लाह के लिए आजिज़ी अपना के कहता है भाई मैं अपने लिए नहीं अपने कौस और अपने विजन के लिए चल रहा हूँ, रफा हो, अल्लाह उसे बुलंद कर देता है। इसके अंदर बड़े इल्मी तबके के लोगों से मुझे तकलीफ भी पहुंची होगी, आई हैव नो इशू विद इट। तो अल्लाह दुश्मन जिसको जैसे भी दे, दुआ है अल्लाह खानदानी दुश्मन दे। झगड़ा भी हो और अल्लाह करे ना हो, अगर लड़ाई भी तो सीखने को मिले, कुछ जख्म भी ऐसा हो जो इल्म सिखा जाए।